अपनी बारगाह कबूल और मंजूर फरमा। अली करीम दे रहमान अल्लाह आजी इमाम बादशाह आजी मुताल रसूल आजी इन्हें दे मरहूमीन दे दर्जा मरहूम फरमा इन्हें मरहूमीन दे दर्जा मरहूम फरमा आजी इमाम बादशाह दे बच्चे दी जिंदगी दरा फरमा आजी मुताल रसूल दे बच्चे दी जिंदगी दरा फरमा आजी तुफे रसूल दे बच्चे दी जिंदगी दरा फरमा बच्चे की जिंदगी दराज फरमा। मालिक करीम ते रहमान अल्लाह जिन्हां दे शुक्रात च दामे तेर में सोने सुमिले उन्हें तौफीक आते अल्लाह फरमा। मालिक अजीम जिक्र दी अजमत वासी जिहड़े बीमार बीमार खुशियां अता फरमा। इस अजीम जिक्र दी अजमत वासी मालिक अल्लाह इमाम ज़माना दे ज़ुहूर इस्ताजी फरमा। जितने भी साजात तशरीफ फरमा तमाम दी हाज़री मालिक करीम ते रहमान अल्लाह इस अजीम जिक्र दी अजमत दा वासी मेहरबान ते करीम ते रहमान अल्लाह जो बे औलाद रोंदी गोद आबाद फरमा। मालिक करीम ते रहमान अल्लाह उस वक्त तक मौत न जब तक भीण बिरा दी जरूरत नसीब न थी जिन्हें दे बच्चे सफर न सफर पे खतर फरमा। यूसुफ सहरा दे जब जुलूम फरमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नारे तकबीर अल्लाहु अकबर। नारे रिसालत या रसूल अल्लाह। नारे हैदरी या इली अलैहिस्सलाम। साईं दी आमद वास्ते भी सलावात। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिललाहिल अलीयल अज़ीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير وأوفى بأمري لله إن الله بصير بالعباد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي السراج المضيء والكوكب الدري صاحب البكار والسكينة المدفون بأرض مدينة العبد المؤيد والرسول المصدق والمصطفى العمجد والمحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد। मेरे मेहरबानों आज भी सादिकीन दा दिल सहे और आज वाले दिन जनाबे बीबी उम्मे कुलसूम दी बी विलादत रोज़े से ज़्यादा मैं जनाबे सामने बाबी पारे सूरह अहज़ाब दे विचों छोटी आयत तिलावत करदा शर्फ हासिल कीते। अल्लाह दे इन अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी है यकीनन मालिक फरमाते मैं भी और मेरे मलाइका भी मुहम्मद मुहम्मद की आल ते दरूद पढ़ते तुसा भी दरूद पढ़ो। इन अल्लाह मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लम तस्लीमा। मालिक फरमाते जे मेरे मलाइका मैं खुदा भी बई दरूद पढ़दा मुहम्मद मुहम्मद की आल ते दुआ कोई दरूद पढ़ना चाहिए। वत खुद मालिक फरमा रहे सूरह से आज़ाब या अय्युहल्लज़ीना आमनू उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरन। ऐ बंदा तू भी जिक्र कर। मालिक फरमाते जरा तू जिक्र करे से तेरे रिज़्क़ भी इजाफा करे सा
تیرے مال وچ بھی اضافہ کرے سا وقت خود ہی فرما رہے میرا حبیب دے بارے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ اے بھی سورہ احزاب وچ فرما رہے ہر شخص کو چاہیے ہے سرکار محمد مصطفیٰ دے نمونے عمل تے پیرا ہو کے چلے وقت ہی خود ہی فرما رہے اے بندہ یاد رکھ میں اسے دے بارے فرما رہا یا ایھا میرا محمد بشارت بھی دے رہے درہیدہ بھی ہے اسے دے بارے اللہ خود ہی فرما رہے سورہ قلم دے وچ انہ کا لعالی خلق عظیم میرا محمد خلق عظیم دا مالک ہے میرے دوستوں مہربان سرکار محمد مصطفیٰ دی ولادت روز سرکار امام جعفر صادق دی ولادت روز ہے عظیم نبی ہے جدے بارے اللہ دے افضل کائنات بھی ہے افضل رسول بھی ہے سو لکھ نبیاں دے وچوں 313 رسول 313 دے وچوں وقت اللہ دے پانچ اول العزم دے وچوں افضل ترین ہے محمد مصطفیٰ ہے سو لکھ نبی ہے ساری ہدایت واسطے جدی اج ولادت کا روز منائی آج بھی اسی دے روز ہے میرے دوستو مہربان اللہ دے سب لکھ نبی بھیجن تیری ہدایت واسطے بس اس دے بعد 313 رسول بھیج وہ بھی تیری ہدایت واسطے انہاں 313 دے وچوں میں پانچ سنویں جڑے اول العزم پیغمبر ہیں انہاں پنجاں دے وچ افضل ترین بنائیویں محمد مصطفیٰ نو جہدے قلب پہ میں قرآن نازل کیتے قلبی عرض کتاب محمد مصطفیٰ خود ہی فرمائیں دے کہ اللہ پہ عہد ہے کہ میرا محمد دے بخل کے عظیم دا مالک بنا کے بھیجے قرآن دے وچ میرے مہربان ہو صادق آل محمد دا فرمان ہے کہ ذکر بھیجے اگر ایک ہوے تاں بھی عبادت ہے اگر ہوے دو ہوے تاں بھی عبادت ہے سینکڑے دی تعداد وچ ہوے تاں ہی عبادت ہے ہزاراں دی تعداد وچ ہوے تاں ہی عبادت ہے شرط ہے خلوص دی اگر خلوص نال چند مومن بھی موجود ہو بین اللہ دے اس ذکر ذکر نہ دے اس ذکر عبادت شمار ہوگا صلوات پڑھ کے کہ اللہم صلی علی محمد مال محمد وقت مالک فرمے دے یاد رکھ صبح بھی ذکر کر شام کو میری تسبیح کر وقت پر باوی پر اس وقت دوبارہ فرمے دے یاد رکھ میرے ملائکہ بھی جڑے وہ بھی ذکر کر رہے ہیں کوئی قیام ہے چین کوئی رکوع ہے چین کوئی سجود ہے چین لیکن تو عبادت کرے سے تو عبادت لے بڑھائی گی تو آکے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون سورہ توبہ دے جگال میں ستار میں بارک بھی فرمائے سے میرا بندہ تے خلق کی دے عبادت بس رزق دا مالک میں آپ آن حیات دا مالک آپ آن موت دا مالک میں آپ آن دیکھوں میں آکے میری عبادت کر تو میری عبادت کرے سے مالک فرمائے دے گھبراہ نہیں میں تیرے رزق دی اضافہ کرے سن آج نماز دے بعد محمد دی آل تے درود پڑھو تیری نماز قبول ہے تسبیح زہرا پڑھ تو وہ بھی تیری نماز قبول ہے فرمائے دے معصوم فرمائے دے نماز دے ختم ہون دے بعد تسبیح زہرا پڑھ ہے تسبیح درود شریف دی پڑھ تیری نماز قبول ہی واسطے قبول ہے تو محمد و آل محمد دی محبت رکھ دے ہوں نا نے وہ میرے مہربان و ستار ربی الاول 83 ہجری کو جناب امام جعفر صادق دی ولادت ہوئی ہے دفن جنت البقیع باب دنا امام محمد باقر ہے میرے مہربان و کنیت جناب ابو عبداللہ ہے اور لقب ہے صادق آل محمد لقب صادق بھی ہے طاہر بھی ہے قائم بھی ہے کامل بھی عادل صابر بھی عادل فاضل بھی عادل یہ امام جعفر صادق علیہ السلام دار ہے لقب ہے قائم صادق طاہر کامل صابر فاضل سرکار دے لقب ہے کنیت فقط ہے ابو عبداللہ اور نہ ہے جعفر میرے دوستوں مہربانوں ایک شاید سوال کیتے ہیں ہائی منافق کو آئے سوال کیتے
یبنر رسول اللہ تعالی نام جعفر کیوں رکھا گئے, امام محمد باقر جعفر کیوں رکھے, صادق آل محمد او دلیٹھا پی تزریشہ فرمین دے تیرے پیوں نے تیرا نام قریس کے رکھے, تیرے پیوں نے تیرا نام قریس کے رکھے. اے آدھئی سوال یبنر رسول اللہ میں کرنا چاہتا ہوں, سرکار فرمین دے تیرا پیوں ہے جاہل, میرا پیوں ہے عالم, تیرا پیو ہے جاہل تے میرا باپ ہے عالم. میرے باپ نے میرا نام جعفر اس واسطے رکھے, جعفر جنت دی نہر وچوں ایک نہر دا نام ہے, جڑی نہر ہے او دودھ تو زیادہ سفید ہے, برف تو زیادہ ٹھنڈی ہے, اور شہد تو زیادہ میٹھی ہے. سرکار صادق آل محمد فرمایا میرے باپ نے میرا نام رکھے جعفر صادق. میرے دوستوں مہربانوں, سرکار محمد مصطفیٰ اپنا کردار پیش کی سے لوگ صادق آکھے, سرکار امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام اپنا کردار پیش کی سے منافق بھی عادت مولا امام محمد جعفر تو بھی صادق. یہ دو معصومین ایک حضرت محمد مصطفیٰ سرکار اپنا کردار پیش کیتے سنا کافر کے تو صادق بھی ہیں تو امین بھی ہیں تو سچا بھی ہیں. میرے مہربان سرکار صادق آل محمد نے منافقوں کو اپنا کردار پیش کیتے, انہیں بھی آ کے کہ اے جعفر تو صادق بھی ہے سچا بھی ہے امین بھی ہے. میرے مہربان آج جن کی ولادت جناب ام کلثوم ہے, جناب فاطمہ الزہرا دی لخت جگر ہے, جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب دی لخت جگر ہے, عالم نور چھوڑ کے ماں طیبہ طاہرہ رضیہ مرضیہ زکیہ نقیہ صادقہ مصدقہ راقیہ مبارکہ عظیمہ معظمہ مخدومہ کریمہ مکرمہ شریفہ مشرفہ بدو جی سینٹ دی گود جناب ام کلثوم تشریف رہی ہے. کیونکہ ترے موضوع ان میں چاہتا کہ تھوڑا تھوڑا سرکار محمد مصطفیٰ دا شان بھی بیان کرنا, تھوڑا سرکار امام جعفر صادق دا, تھوڑا جی سرکار جناب بی بی ام کلثوم دا. میرے مہربان جناب امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام دا عرض کیتے ہیں بھی صادق آدن, محمد مصطفیٰ کو بھی صادق آدن. مہربان ہو سرکار نے اپنی سخاوت دکھائی ہے, محمد مصطفیٰ نے بھی جناب امام جعفر صادق نے بھی سرکار نے اپنا زہد دکھائے تقویٰ دکھائے, وہ بھی منے اپنے بھی منن مان گئے, غیر بھی منے, حتیٰ کہ یہود و نصارہ بھی مان گئے کہ بھی تو سچا بھی ہے تو صادق بھی ہے امین بھی ہے شریف بھی ہے. معمول کے مطابق جو یہودی عورت جڑا سرکار گزرے نا مسجد والے پاسے نبوی والے پاسے عورت جڑی ہے پورا کڑکڑ چاہ کے سرکار محمد مصطفیٰ تے سٹیا, معمول کے مطابق وہ آوے آ سرکار لنگھے نا وہ سٹے ہاں, ایک دن غائب نظر آئیے سرکار محمد مصطفیٰ اپنے صحابیوں تو کچھ دن آج وہ یہودی عورت غائب ہے کہ صحابیہ دے یا رسول اللہ عورت جڑی بیمار ہے گھر وچ موجود ہے, سرکار فرمان او جلو انہی تیمار داری واسطے جنہ سرکار پہنچن یہودی عورت دے دروازے تے دکل باب کیتے, ضعیفہ عورت پوچھنا کریں دیے کون سرکار محمد مصطفیٰ, فرمان دے میں نبی اللہ دی طرف نمائندہ ہاں, میرے بارے اللہ کے یا ایوہ المزمل, میرے بارے اللہ کے یا ایوہ المدثر, میرے بارے اللہ کے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, میرے بارے اللہ کے ما کان محمد ابا من رجالکم ولکن رسول اللہ, میرے بارے اللہ کے انما یرید اللہ لیذهب عنکم الرجس اهل البیت ویطهرکم تطہیرا, میرے بارے اللہ کے فقل تعالوا ندعو ابنانا ابناکم, میرے بارے اللہ کے ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہ میرے بارے آکھے اے کالی کملی والے اے چادر اوڑھن والے ولی لیل دی زلفاں والے, میرے بارے آکھے میں آیا تیرے کول ہاں پوچھن
क्या हाल है तेरा उस वेले अल्लाह आवाज आई और अदी के हूँ बीमार आंद बदला कि ना है सरकार मोहम्मद मुस्तफा फरमे दिन ए अल्लाह दी कनीज तेरा बदला कि ना तुझे को नहीं आया सैया जादा उस वेले नबी आदन मैं तेरे बारे तिमारदारी वास्ते दुआ मंगण आया तेरे बारे पूछण आया तेरी तबीयत कैसी है उस वेले खातून यहूदी रतुड़े काफरा आदि तुसा आ सकते हो सरकार सहाबियन को रोका अंदर दाखिल हुए फरमाए ऐ कनीज खुदा अगर जहदे राह न होवी जहदे राह देवा सैयदादा अगर जहदे राह न होवी जहदे राह देवा अगर माल न होवी माल देवा रिस्क न होवी रिस्क देवा औलाद न होवी औलाद अदा करना जिन्हें सरकार मोहम्मद मुस्तफा दा खुल्क दिठा खुल्क देखने दे बाद सरकार दे कदमां च सर रख के आ गए ऐ या रसूल अल्लाह अल्लाह दा नबी मैं मन गई हाँ तू सच्चा भी है ते अमीन भी है मैं को कलमा पढ़ा तू इतना खुल्क अजीम दा मालिक है सरकार ने कलमा पढ़ाया तो वो मुसलमान हो गई मेरे दोस्त मेहरबान उस गल की दी इमाम जाफर सादिक कायम नाफे खुरैस एदा ना आपने फरमाया कि मेरा बाबा है आलिम तेरा बाबा है जाहिल क्योंकि मैं सादिक आले मोहम्मद फरमे ने मेरे बाबे मेरा ना जड़ा रखे वो आम ना नहीं जन्नत दी नहर दे विच लेकिन नहर दा ना है तेरे पियो नहीं वास्ते कुरैश रखे क्योंकि वो जाहे नहीं इबलीस दे नाम है जो है ना है जेदा ना कुरैश आदे ए भी जान दो सरकार फरमे ने नहीं फकत तेरे को नहीं जानदा तेरे पियो को जानदा तेरे दादे को जानदा तेरे नाने को जानदा तेरी 70 पुश्ता तक तक ना गवा सकदा मैं उस सादिक बहुत बड़ी अजमत है सरकार के 3000 शागिर्द जिन्हें सरकार को इल्म हासिल किए उन्हें भी इल्म हासिल किए ये नुमान बिन साबित कोई मालकी है या शाफी है या हम्बली है इन्हें इमाम जाफर साहब को इल्म हासिल किए मेरे दोस्त मेहरबानों जेड़े हैं जिन्हें मन्ने तस्लीम किए कि वाकई इमाम जाफर साहब बहुत बड़े इल्म के मालिक हैं और नुमान बिन साबित जो अबू हनीफा आदमी भी इमाम जाफर साहब को इल्म किए सरकार बोल आवे सरकारी परिवार इठा इन फरमेंदे ओ नुमान बिन साबित मैं सुनदा कि तू क्यास अरही करे रहे क्यास दे सब तो पहले जै क्यास कीता इबलीस से याद रख क्यास अरही ज नमन और जहन्नम में से हुण सरकार एक सवाल की तो पूछना करे ने दशा कि ओए बंदा खुदा खालिक ने इंसान दे अखां दे विचों पानी क्यों बनाए और पानी दे विच जेड़ा है नमकीनी क्यों पैदा कीती है ये आदम ने पता कोई नहीं मैं सरकार है इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते ने ए दशा अल्लाह ने इंसान दे लबा दे विच शरीनी क्यों पैदा कीती है वत तीजा सवाल की दे दशा अल्लाह ने इंसान दे कन्ना दे विच तखी क्यों पैदा कीती जेने त्रै गल्लां कीतीए ते खामोश होए दे यबन रसूल अल्लाह ने इंदा इल्म नहीं यबन रसूल अल्लाह मैं को ई गल्लां दा इल्म नहीं मैं चाहना तुहाडे कोल फैज हासिल करा उसले सादिक आले मोहम्मद फरमेंदे अल्लाह ने इंसान दे अखां च ई वास्ते रतूबत को पैदा कीते ताकि रतूबत विच अगर होसी ने होसी पतलापन तो उस दे पता लग सी कि ये रतूबत जड़ी निकल रही है ये आम नहीं अगर पानी सूरत करिया इंसान दे पलका खत्म हो गया ई वास्ते अल्लाह ने उदे अंदर नमकीन जी रतूबत पैदा की थी याद सदक तैयब रसूल अल्लाह सच फरमाए बात ये सवाल की थे यबन रसूल अल्लाह एक कन्ना दे विच तलखी किस वास्ते अल्लाह बनाई है फरमाया कन्ना दे विच ई वास्ते अल्लाह ने तलखी पैदा की थी अगर तलखी ना होवे तो वत कीड़े मकोड़े वड़ वने अल्लाह ने एक कन्ना दे विच
तलखी ई वास्ते पैदा की थी इनके अंदर अल्लाह ने ई वास्ते अगर ये तलखी ना हो तो इनके बेच जड़ा है कीड़े मकोड़े बन वजना तो बंदे के कन खत्म हो वजना बात पूछना करें दे यमनर रसूल अल्लाह ने इंसान के लबा के बिच शरीनी पैदा क्यों की थी फरमाते नहीं वासे जिहड़ी शय खावे उन्हों जायका पता लग वजे ये जायका मिठा है ये जायका कौड़ा है ये जायका तलख है ई वासे अल्लाह ने ई इंसान के लबा के बिच जड़ा है वो ई वासे शरीनी पैदा की थी ताकि पता लग वजे बंदे नूं कि इन्हें तलख शह है चक्सी मसलन नमक नमक कुछ तो पता लग वे चिट्ठी शहर वो ये नमक है या ये मसलन सालन चखते तो पता लग वे कि मिसाद इस सालन मरच हैं इस सालन च मरचा नहीं लबा को लेंदे ना चाचा मुलाजम हुसैन हाँ भई हाथों को लेंदे भई हाथ को ला के तो वाल पता लग वे भई यार ये मसाला तेज है जदा घिन आते मुँह च रखेंदे या जबान ते लेंदे पता लग वेंदे ये शायद विच गर्म है शे ई शायद ठंडक है ई शै जड़ी है इंदे विच तलखी है ई शायद जड़ा मिर्च ज्यादा है ई शायद नमक ज्यादा है या ये शै जड़ी है उंदे विच अलैकुम सलाम ई शायद विच बू ज्यादा है पता तदा लगती है जदा चखदे बात पूछे ये दसो कि यबनर रसूल अल्लाह ने नक दे विच नथां दे विच ये जड़ी शय है इंदे अंदर एक ऐसी पैश है पैदा की उनका नाम के सरकार फरमे नहीं वास्ते पता लगते अल्लाह नक सुंगण वास्ते पता की मिसाल शय जे सी पता लग वे सी ये शय फासी है तो ये शय ताज़ा है बंदा चेने ना मिसाल ते पई हो मसलन फरिज पई हो ते कुछ फजर को रखे तो शाम को चावे या बल्दी दीवार चेंदे तो खीर को ले दे या मसलन सालन को ले दे या रोटी रखने के बाद रखेंदे चाह के सुंघद ये जबान ते लेंदा ये पता लग वेंदे इंदे च खराबी है इंदे च सही है उस वेले जिहड़ा इह गल कीती सरकार ने नुमान बिन साद साबिर सरकार इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलात वस्सलाम दे कदमां ते सर रख के आदे सदकता यबन रसूलुल्लाह सच फरमाया सच फरमाए बद चौथा सवाल किए जो सवाल है मेरे दोस्त मेहरबान सरकार फरमाया जिस वेले औरत जना हमला होती है ओदा जड़ा मखसूस जड़ा खून क्यों नहीं आता सही दादा ये तारीख सुना रहे हैं कि खून क्यों नहीं आता उस वेले सादिक आले मुहम्मद फरमाए इन वास्ते जड़ा मखसूस ओदा दिन हाथ गुजर गए उन मखसूस दिन के बाद बच्चा ओदे माँ के शिकेमा च आ गए ओ खून की गिजा बनती है बच्चे के पेट चाँदी वास्ते उन्होंने खून नहीं आता हर बंदे को पता कोई नहीं सादिक आले मुहम्मद फरमा रहे हैं उस वजह से जो खून नहीं आता औरत को उनकी वजह ही वास्ते कि बच्चा उसके शिकम च आवेंदे शिकम आने तो बाद जो मखसूस अयाम होते हैं वो खत्म हो वेंदे वो खून बनता है गिजा गिजा वेंदी है बच्चे के पेट ई वास्ते बच्चा जड़ा है अल्लाह वो बना रहा होंगे हैं मासूम फरमेन वक्त को सोच तो सही है चार महीने का या त्रे महीने को तो पता कहीं नहीं कि ये बच्चा है या बच्ची है हैं ते को पता है ना मेरे को पता है आज भावें मशीन ही आ गए मशीन ये नहीं दसेंदी कि बच्चा बन गए इो कुछ आदि हाँ सही है हाँ ये नहीं जाते मिसाल हूँ बाल है तो बाली है निका है तो निकी है ये आदि हाँ बच्चा है लेकिन जी मशीनी खालिक बनाई है हम दसूर आले मरान च फरमा रहा दे मालिक फरमेंदे याद रख मैं जड़ा ये पहले लोथड़ा बने ना लोथड़े दे बाद उन लोथड़े की सूरत मैं उन्होंने हड्डी पैदा करे ना हड्डी करन दे बाद वल उन दे बाद एक जिद पैदा करे ना जिद करन दे बाद वत जिथा अख होंदी है उथा ही अख बड़े ना हैं जिथा अख होंदी है उथा ही अख बड़े ना जिथा नक होंदे उथा ही नक बड़े ना जिथा मुंह होंदे उथा ही मुंह बड़े ना जिथा पैर होवे उथा ही पैर बड़े ना जिथा हाथ होवे उथा ही हाथ बड़े ना वत मुकम्मल वजूद बना के छीत घिन के नौ दे दरमियान तक आदा यो हाँ ये सब मेरी मशीनी को देख वाल सूरह रहमान ही पढ़
हैं सूरह रहमान ही पढ़ बल आधे नहीं से क्या है फबी अय्याला है रब्बे को मा तुकज्जबान मालिक तेरी केड़ी केड़ी नेमत है शुक्रिया अदा करो है मालिक फरमेंदे सूरह आले इमरान में फरमेंदे है इंसान मेरी मशीनी को जेब वाल में को मान चाहिए समय जे मैं वो मशीनी के अंदर हूं को रिस्क ले सकदा तू जो दुनिया ते आवे ते बालिक थी मन दे बाद आके मेरे को टाइम ही कोई नहीं है इवें आदमी को टाइम ही कहनी है समय सी टाइम मिल सी दवा नमाज पढ़ के सो टाइम मिल सी दवा बच्चे चले वे सो टाइम मिल सी दवा अशा दे बाद जब पढ़ो जब बहु टाइम पिए इवें आदमी थोड़ी गल सदा ने की वे इलाका ने के शिया मियाणी है मरकज है लंदा मेरे मेहरबान सा कुछ चाहिदा है जेड़ा शिक में मादर रे जेड़ा को ओ 4 महीने दे भावे 3 महीने दे ओ तो मशीनी अपनी बणेदा बिना और तू तो दुआ मंगदा बिना बार मेरा अल्लाह मेरे को पोतर देवे है हम कई कई याद या धी दे न तो अक्सर मैं समय दा दे लसिया पुत्र दे धी दा ना ही ना चाहो इवें गल है ना ओए धी जेड़ी है दुआ ही करेंदी है जी तू भावे जड़ा थका वदा होई सैयद बादशाह तशरीफ पुराने बैठे हो थक के आओ धी पूछदी है पोतर नहीं पूछदा हैं इमें गल है चाचा मुलाजम हुसैन धी पूछदी है कि बाबा खैर तही तू थक के आए तो भाई बाबा मैं पानी खिलावा तेको पानी पिलावा हाथ रे हाथ धोवावा बाबा रोटी चाहनिया ये कौन है धी आदि दुआ मंगी करे ये समय ये पोतर तो तेरे वास्ते है कि यो कुछ करे से जेड़ा कुछ तू तरका छोड़ वे से कफन पवे से गुसल दी वे से दफन करावण दे बाद कोई फर्क हो सी तो तेरी कोल खानी चा करे सी बड़ा फरया था जेड़ा बसी ताई या चली समय ताई वाता सी मंडी जड़ी है जेड़ा मकान है तरका है ये मैं खावा ये मेरी औलाद खावे इवें ना है लेकिन अल्लाह दे याद रख मैं उनको रहमत बढ़ाई मैं उनको नेमत बढ़ाई मैं हैं पोतर दे बारे आते रहमत है पोतर दे बारे आते ये ना नेमत है दी दे बारे आते ना रहमत है आते रहमत का सवाल कोई नहीं नेमत का सवाल है इमें आते ना रहमत का सवाल कोई नहीं नेमत का सवाल है रहमत को पूछा कहना नेमत बारे पूछा कि ये पोतर पोते को रीता जो हमें इको तरबियत दीती हमें ये कोई ना इको नमाज दे बारे आख्या भी इको बाबे दे इतराम दे बारे आख्या भी इको हमसाय दा ख्याल किया भी ये गल तो अल्लाह दे मैं हूँ देखो तो तेरे को पूछा तेरे पोतर को जे ते बालिग नहीं तो आकाम सारे तेरे उत्ते हैं जेड़े बालिग थी वे सी वाल इंदी पूछ पूछ करे इवें गल है ना बात इंदी पूछ पूछ करे सा रहमत दे बारे यो को जा दे यो को जेड़ा है बाहिया हया बना चा इको परदा दे बा परदा ही हो बने इको आकाम दसा चा जेड़े बालिग थी बने तेरे उते फर्द जेड़े मुकवे सी इंदी शादी चकर ओ जाने ते ए बीवी जाने ते शोहर जाने वत उना दे हकूक पूरे थीवन लग वे से तू छुटड़ इवें गल है ना मेरे दोस्त मेहरबान रहमत वास्ते भी मंग दुआ जिमें नेमत वास्ते मंगदी पुत्र होवे इवें रहमत वास्ते अल्लाह ता तई ता आके मुहम्मद मुस्तफा को आके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अतैनकल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिका हुवल अबतर ऐ मेरा मुहम्मद तेरे को कौसर अता पिया करे ना मेरे रब दा सजदा ही दे ते कुर्बानी कर है सजदा ही दे ते कुर्बानी कर और जेंदी कल तू विलादत मने आज विलादत रोज याद रख जनाबे मुहम्मद मुस्तफा दी आमद ते जनाबे अबू तालिब ने जनाबे अब्दुल मुतलिब ने 70 ऊंट ज़िबा कीते दावत दी मुहम्मद मुस्तफा दी आमद ते 70 ऊंट गल मैं जेड़ी गल छोड़िए उठों सुना रहा 70 ऊंट ज़िबा कीते जनाबे अब्दुल मुतलिब जनाबे अबू तालिब ने ज़िबा करन दे बाद दस्या कहंदी विलादत है लोगों को दस्या मुहम्मद मुस्तफा दी विलादत है जुमला तारीख दा सुनाना चाहना जिस वेले 5 या 6 साल दा सन नहीं पीर नदीम शाह पीर इकबाल शाह अली भाई चाचा मुलाजिम हुसैन जिस वेले 6 साल दा सन नहीं जनाब अब्दुल मुतलिब पूछया ए दसा अब्दुल्ला ते कोई ना भिरावा है जो केड़ा भिरा पसंद है जेड़ा तेरी परवेश करे
जेड़ा तेरी परवरिश करे जनाब इमरान हाशिम भी हैं जनाब अबू तालिब भी हैं बे बिरा भी हैं जनाब दे सारे बिराव निगाह की थी जनाब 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 मोहम्मद मुस्तफा सारे बिराव दे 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 जनाब अबू तालिब की गोद च बह गए हैं जनाब अबू तालिब की गोद च बह गए फरमे दिन के मैं को इो चाचा पसंद है इो बाबा पसंद है मेरे मेहरबानो मोहम्मद मुस्तफा को पता लग गए हैं कि मेरा ये सच्चा चाचा है कामिल ईमान चाचा है मेरे मेहरबानो बातों सुने जुमला जनाब अब्दुल मुतलिब मोहम्मद मुस्तफा दी अबू तालिब की गोद को आमन तो पहले आपने पूछा जैसा जनाब अब्दुल मुतलिब ने जनाब इमरान को अबू तालिब ना इमरान असल ना तालिब अबू आदन बाप मु तालिब दा बाप जनाब इमरान तो पूछे जनाब अब्दुल मुतलिब ने दसा तू इना भिरामा चो इना भतरीजिया चो ज्यादा केड़ा ते को पसंद है ते केंदी ज्यादा परवेश करे से उस वेले जनाब अबू तालिब ने इशारा किया कि मैं मुहम्मद मुस्तफा पसंद है मैं मोहम्मद मुस्तफा की परवरिश करे सै मोहम्मद मुस्तफा की परवरिश करण वाला अबू तालिब को पता लग गई जड़ा है नबिया का सरदार है तू अकल का अंधा है अज आदे अबू तालिब कलमा नहीं पढ़िया है अबू तालिब कलमा नहीं पढ़िया तारीख आदि है कि एक दिन सरकार मोहम्मद मुस्तफा नाल लेके अबू तालिब गए जैसा कि तिजारत की खातिर एक ईसाइयों का सरदार असीद बादशाह सरदार आके दिठा तो उस पूछा जनाब अबू तालिब को ये दसा ये कौन है मैं तौरात च पढ़ेवी इंजील च पढ़ेवी जबूर च पढ़ेवी सारी किताब इंजील च है कि जेड़ा नबी आखरी हो सी उन्दे उत्ते बादल साया करे सेन और पत्थर अपना मकाम छोड़ के आके मुहम्मद मुस्तफा दे पेरा ते सजदा करे सेन मुहम्मद मुस्तफा दे पैरां ते सजदा करे सेन ते मैं वेख रहा कि जिवें ही तुसा पहाड़ी तो लते शाम गए वधन कौन जनाब मुहम्मद मुस्तफा दे अबू तालिब दे उन्हां दे रिश्तेदार कबीले जे लगे वधन तिजारत कान ते शाम दे बहुत बड़े पादरी बुजुर्ग पादरी दिठा देखण दे बाद आखदे कि रसो ये कौन है सरकार मुहम्मद मुस्तफा दे बारे पूछा अबू तालिब को जनाब अबू तालिब रान फरमाया ये मेरा भतरीजा है फरमाया इयो मुहम्मद ता नहीं फरमाया हाँ इयो मुहम्मद है उस वेले वो पादरी याद है कि मैं मजबूर हो गया कि मुहम्मद मुस्तफा दे हत्था ते कलमा पढ़ा अजन ऐलान नबूवत नहीं होया सैयदादा मुहम्मद मुस्तफा दे कदमा ते हत्था ते कौन कलमा पढ़ रहे यहूदी पढ़ रहे हैं यहूदी भी अपनी किताबें च पढ़िया कि मुहम्मद मुस्तफा है जेड़ा जे गुंजन उत्ते बादल साया करे सन उदा अपना साया तस्वीर दा मुजस्सम दा न हो सी मेरे मेहरबानो तारीख दा जुमला ये भी तारीख दा जनाबे फातिमा बिनत असद आदिन के मुहम्मद मुस्तफा मेरे भतरीजे गुंगों खजूर पसंद बीबी आदि ये भी बहुत बड़े मुर्रिक दे जुमले बीबी आदि ये जनाब मुहम्मद मुस्तफा दे आमन तो पहले मैं क्या करा खजूरों को तोड़ा हाँ रक्त तोड़ के आके उन्हें को धोवा धो के एक बर्तन च रखा मुहम्मद मुस्तफा नु खजूर खुरमा पसंद है इनको मैं देसा रब मेरे उत्ते राजी हो सी तारीख आ दिए जनाब फातिमा बिनत असद आदिन एक दिन मैं खुरमा तोड़न भूल गई मेरी अख लग गई है कि मैं बद अख लगी है तो क्या दिखे में मुहम्मद मुस्तफा इशारा किया खजी जड़ी है खजूर की वो झुकन लग गई तो सलाम करन लग गई तो ताज़ा ताज़ा शाप हो गई खजूर की खुरमे की हजरत मुहम्मद मुस्तफा तोड़े दे पे और तोड़न के बाद आदि जनाब फातिमा बिनत असद अली की माँ आदि ये जुमला है दरख्त के खजूर के दरख्त आवाज आई है अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह
अस्सलाम अलैका या हबीब अल्लाह, कौन आखर खजूर दे दरख्त आखरेन सरकार मोहम्मद मुसबा बदगी भी जनाब फातिमा बिन्त असद जुमला है फरमेन जिथे भी है खजूर जड़ी है वो खुश्क हो चुकी है उनते फल कोई नहीं ते दिल इरादा किया भी ते फल थी वेआ कि मैं अपने घर के काम मसरूफ हाँ कि मेरा भतरीजा मुहम्मद मुस्तफा आई में इशारा की दिस दरख्त अपना मकाम छोड़ के मुहम्मद मुस्तफा के करीब होना शुरू किया। मुहम्मद मुस्तफा के करीब हो के उस झोंक के अपनी जबान च सलाम किया सलाम के बाद सरकारी में इशारा किया ओ जेड़े खुश हो चुका है कुरमा ओ तरो ताज़ा होगी दौड़ के आप भी खादा अपनी अम्मा को खवाया अपनी अम्मा को भी खवाए अजमत मुहम्मद मुस्तफा दी खुल के अजीम दे मालिक वत जुमला देना चाहना सादिक आले मुहम्मद इमाम जाफर सादिक दा भी विलादत रोदे अगे अर्ज कीते 17 रबी अव्वल 83 हिजरी को सरकार दी विलादत जन्नतुल बकीए दफन इमाम मुहम्मद बाकर दा फरजंद है। मेरे मेहरबान सादिक आले मुहम्मद कोलो एक शख्स आए शख्स आए उस दिठा आदा मौला मैं मशहद विचो आया खुरासान विचो आया ते हाँ तुरा मनण वाला ते हाँ शिया गल आ गई है ते ये भी सुनाना जरूरी समझदा सरकार दिठा फरमाया खुरासानी तू मेरा शिया तक हो नहीं आदई यबन रसूल अल्लाह तुरा शिया हाँ तुरा मनण वाला हाँ सादिक आले मोहम्मद फरमेन वो सामने दिठी तंदूर है जूठाई मन के छलांग ला जा छलांग ला जा ता मुलाजम हुसैन ते कुछ लुत्फा दा पिए ते ताई जेड़ा है सरकार इमाम जाफर सादिक अलैहि सलातो व सलाम फरमाया खुरासानी मैं सादिक प्यादा ही तंदूर छलांग चला जा सोच के आदे यबन रसूल अल्लाह तुरा मनण वाला ते तू समय को आगे सटे देवे हाँ तो वाला मनन वाला फरमें दे अगर मेरा मनन वाला हो मैं आता वाले है मेरी गाल सुन के फौरन छलांग ला में आ जा बस ये गाल नहीं ते हारून मक्की आ गए और सलाम की ता सलाम दे बाद मौला दे कदमा ते बोसा दे के फरमें दे मौला हुकुम फरमाओ कोई काम है सरकार फरमाया ही में गाले हो सामने तंदूर बल्दा में उन्हें छलांग मार उस वन के सोचे ना रुकिए ने दौड़ के वन के तंदूर छलांग मारी चा सरकार बे सहाबी नु फरमाया वन के ढकना दे चा तंदूर दे तंदूर बंद हो वने ओ तंदूर बंद हो गया सहाबी आंदे रह गए कई मंगी मौला मेरे को दौलत कहीं नहीं मेरे को दौलत ही लोड़े कहे आख्या मौला मेरे को माल कोई नहीं माल दी लोड़े कहे आख्या मौला बीमार हाँ बीमार ही तिसियत आवने जना ओ गल करें दे आए ते मौला वो जवाब दे दे आए काफी देर दे बाद ओ खुरासानी आ दे मौला उन्दा पता ता करो हैं ओ दा पता ता करो जे कु भेजे वे तंदूर जे बल्दे तंदूर जे भेजे वे उन्दा पता करो उन सहाबी सारे टुर पे सादे के आले मुहम्मद भी करामा करामा टुर दे वन के जनान ढकना लाया तंदूर तंदूर आग कोई नहीं आग गुलजार बन गई है ते नादे अली दी तस्बीह ते इमाम जाफर सादिक दी तस्बीह पे पढ़ दे हैदरी इमाम जाफर सादिक अलैहि सलातो व सलाम दी तस्बीह जारी है आग गुलजार हो गई है ओए जेड़ा मनण वाला होवे ते वत होवे सच्चा ते सुच्चा ओ सुचेदा नहीं सरकार फरमाया ओ खुरासानी को सैयदादा ओ खुरासानी फरमाया अगर इयो जे शिया हेन तवल मैं खुरासान आंदा ओ सकन मौला के खुरासान तुस तशरीफ लायो ते मैं तोड़ा मनण वाला ते पैगाम केन के आया फरमाया खुरासानी अगर इयो जे मोमिन बन गए हेन तवल मैं आवण के ते तैयार हां मौला ये जे मोमिन कोई नहीं मेरे मेहरबान तारीख आदि इमाम जाफर सादिक अलैहि सलातो व सलाम की विलादत हिन के शहादत तक 13 बादशाह मकार ते अय्यार गुजरे 13
सैयदान 13 गुजरे बादशाह मकार अयार जेड़ा 13वां हाई उन्ने विचो हाई मंसूर दवान की जै मौला को जहा देती है ए आया मौला दे कोलो ते आ के मौला नु आ जा क्या मैं भी बादशाह बन सा इमाम फरमाते हैं हां तू भी बादशाह बन से इस जंग की बनू मैया दे नाल जंग करने दे बाद एक फतह हुई ये तख्त बैठा जिन्हें तख्त बैठन दे बाद इहाई तक दुश्मन अहले बैत बनू मैया ते अबासी दे विच आई लेकिन जहर लोगों को दिखाना चाहता हाई मैं सादिक आले मोहम्मद दा मुरीद हाँ लेकिन बातन च बहुत बड़ा दुश्मन आ एक दिमार हरबा कीता कि मैं इमाम जाफर सादिक को अपने हवारियां दे दरमियान रुसवा करा जेड़ा ई प्लानिंग बनाई मेरे मेहरबानो सादिक आले मोहम्मद को ही दावत दी दावत देवण दे बाद जे सादिक आले मोहम्मद तशरीफ ले गए हुण दावत देवण दे बाद तारीख दा जुमला है 70 ई ने शाम दे विचो जादूगर मंगाए 70 जादूगर दे मंगावण दे बाद इने प्लानिंग बनाई जिवे ले इमाम जाफर सादिक आले मोहम्मद आवे पावे दस्तरखान लक्षी दस्तरखान दे बाद तुसा जिस वेले इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मैं आखसा के खाना तनावल फरमाओ जड़ा ए लुगमा तोड़े सिन लुगमे दे बाद तुसा जेड़े 70 जादूगर बैठे वे इको लुगमे को हवा चुले सो असा लोग मसरा करे सो और बे जड़े मेरे हवारी हैं ताड़ियां मरे सिन ते ओ ए रुसवा हो सी सारा मकसद पूरा हो हुण जेले ने इना मौला को सद्या दस्तरखान भी लग गया ते जादूगर भी आ गए मौला नु पता मौला जिठा के एक रिवायत है कि दो शेरन कालीन एक रिवायत है कई शेरन दी तस्वीर आई फकत हुण सरकार ने को आख्या उस मंसूर दवान की ने इमाम जाफर साद को के तुसा लुगमा तोड़ो खाओ असा भी खाने इन खावना शुरू कीता इने जादूगरों को सैयद तशरीफ फरमा हो तो डाने दा जिक्र है इस वेले जिस वेले इना इशारा कीता ई कमी ने अपने जादूगरों को जादूगरना कोशिश की थी भी असा हवा जो उड़ाऊं सरकार निगाह की थी कालीन देर छेरन देर ओका निगाह करन दे बाद जिड़े ओ तस्वीर जड़ी असल शक्ल च बनी हवा जी जीवन लुकमा उड़दा पिया सरकार इशारा कीता ओ 70 जादूगर को जिस वेले शेरा खादा ते मंसूर बेहोश हो गया हुण जेल मंसूर बेहोश होया ना हुण सरकार जेड़ा खास साहब ये सरकार दा सरकार एकदम बेहोश हो गए मर के सरकार फरमाया ए मोया नहीं ए बेहोश हो गए आपने फरमाया अपने साहबी इंदो ते पानी साटी को होश आवे हुण ये गल की सरकार साहबी को शेर अपनी जबान चाहते जब नर रसूलुल्लाह इजाजत दियो ही को न खाऊं चाहिए मकार जड़ा बेहोश थी आप ये जड़ा ये बेहोश हो या पे बादशाह या अपने जमाने दा अपने आप को बादशाह दे ही को न खाऊं चा सरकार फरमाते नहीं ही को कुछ नहीं आकना हारी ही को कुछ नहीं आकना सरकार ने अपने सहाबी को फरमाया सहाबी ने पानी सटिया होश चाया होश आने के बाद ठा जादूगर कोई नहीं कोई शह कोई नहीं फना फिला है सरकार दे कदमा ते सर रख गया थे यबन रसूल अल्लाह मैं माफ़ी मंगदा सरकार फरमाया मैं ते को माफ़ कीता हुण ए हद है यबन रसूल अल्लाह ये जड़े मेरे जादूगर हन तुरे शेर आए तो खा गए मिन्नत करो ये तुरी मिन्नत करे ना इन शेर को आखो वापस बला आ जाए उस वेले सरकार सादिक आले मोहम्मद फरमाया अगर मूसा कलीमुल्ला दे असा ने फिरौन दे जादूगर को बलाया हो तो मैं भी बला ले
ਉਹਨਾਂ ਵਦ ਮੰਨਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਸ ਆਖਿਆ ਸਦਕ ਯਬਨ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਮਰੇ ਨਾ ਤੁਸਾਂ ਸੱਚੇ ਵੀ ਹੋ ਮੰਨੇ ਨਾ ਤੁਸਾਂ ਅਮੀਨ ਵੀ ਹੋ ਔਰ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਇਮਾਮ ਵੀ ਹੋ ਕਬੂਲੀਅਤ ਦੁਆ ਬਾਵਾਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਸ਼ਲਵਾਤ ਆਓ।